हाँ जी नाजरीन ते आ गया नवा मॉडल इनफिनिक्स दा स्मार्ट 7 तो बाद स्मार्ट 8 वेखने दे विच अज की खसूसियतां ने 3 GB जमा 3 GB ते 64 GB वड्डा टेलीफोन है वेखने दे USB केड़ियां ने केड़ी होनी चाहिए दे USB सी टाइप है कि 8600 है टाइप सी होनी चाहिए टाइप सी होनी चाहिए लो जी तुहाडे सामने अज पहले दिन आया इहदी ओपन करने आ वेखने इहदे विच की है इहदा रेट भी तुहानूं दसांगे किन्ने दा मोबाइल है कस्टमर नूं पसंद आउंदा है कि नहीं पहला सानूं देखना चाहिए साडे भी पसंद है या नहीं है। वाह जी वाह लिशका वेखो जी कारी साहब मोबाइल सोना बड़ा प्यारा फोन है माशाल्लाह फोन ते वाकई तीन कलरां विच आया गोल्डन ब्लैक ते ग्रीन हाँ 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 इंशाल्लाह तीनों कलर मिलणगे तुहानूं नहीं जी ए कलर है गोल्ड इहदे विचों इफेक्ट जेड़ा ग्रीन भी हो रहा है लेकिन 2-3 कलर कढ रहा है ते इहदे विच 5 होल कैमरा है इहनूं ऑन करना सी 5 होल कैमरा है पहले वाटर टॉप हुंदा सी हुण 5 होल कैमरा आ गया वाह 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 टाइप सी इहदे जैक आ गया ठीक है स्पीकर उत्ते भी है ते थल्ले भी है दोवां पासे स्पीकर है वो चक्कर नहीं रह गया है कि भी यार इहदे स्पीकर जेड़ा एक है ते आवाज़ां जड़ियां ने खराब हो गई एक और चीज लगी है 90 हर्ट्ज जेड़ा वा ना वो ਇਹਦਾ ਲੱਗਾ ਵਾ पैनल मैजिक रिंग वो भी ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਮੌਜੂਦ है यानी कि आईफोन वालियां कापियां पूरियां ਇਹਦੇ ਚ आ रਹੀਆਂ ਨੇ ਤੇ ਐਂਡਰਾਇਡ ਦੇ 11 ਵਰਜਨ ਹੈ 3/3 32 GB ਦੀ ਮੈਮਰੀ ਹੈ ਪ੍ਰੋਸੈਸਰ ਇਹਦੇ ਦੋ ਕਿਸਮ ਦਾ ਲੱਗਾ ਹੈ ਇੱਕ ਲੱਗਾ ਓਕਟਾ ਕੋਰ ਇੱਕ ਲੱਗਾ ਕੋਰਟੈਕਸ ਤੇ LCD ਹੈ 16 ਮੈਗਾਪਿਕਸਲ ਇਹਦਾ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਕਲਰ ਹੈ 720 ज़रबे 1600 पिक्सल है 266 PPI ਦਾ ਇਹਦੇ ਚ ਲੱਗਾ ਹੈ फीचर इहदे सारे ही अच्छे ने इहनूं ऑन करने ऑन करके तुहानूं दसने भी इहदे च नैक्सट की है कैमरा जिहड़ा इहदा 8 मैगापिक्सल है बैक दा ते 5 मैगापिक्सल है फ्रंट दा फिंगरप्रिंट भी मौजूद है साइड ते फिंगर दी है काम चंगा कीता बंदे आईफोन पूरा बनाणगे नहीं ते अगे स्मार्ट 7 दे पिछे फिंगर सी वो बंदे जिहड़े इन्ना खुश नहीं सन है लेकिन वो थोड़ी जी स्लो डिवाइस सी एडवाइस अच्छी है विकन वाली है चलन वाली जिन्हां दे कोल घट बजट है वो लै सकदे ने उन्हां वास्ते ठीक है MI दा फोन जेड़ा A2 प्लस उहदे नालों माशाल्लाह सोहना ही बनया ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਸੋਹਣਾ ਬਣਿਆ ਜਿਹੜੇ ਪੁਰਾਣੇ ਲੱਭਦੇ ਫਿਰਦੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਵਾਸਤੇ ਬੜੀ ਚੰਗੀ ਚੀਜ਼ ਹੈ ਇਹ ਵੀ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਆਂਦੇ ਨੇ ਯਾਰ 20000 ਦੀ ਰੇਂਜ ਪੁਰਾਣਾ ਫੋਨ ਤੇ ਉਹ 2-3000 ਰੁਪਇਆ ਤੁਸੀਂ ਉੱਤੇ ਪਾਓ ਤੁਸੀਂ ਨਵਾਂ ਫੋਨ ਲਵੋ ਠੀਕ ਹੈ 5000 ਦੀ ਬੈਟਰੀ ਹੈ 10 ਵਾਟ ਦਾ ਇਹਦੇ ਫਾਸਟ ਚਾਰਜਰ ਹੈ ਫਾਸਟ ਚਾਰਜਿੰਗ ਵਾਲਾ ਕੈਮਰਾ ਇਹਦਾ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ A1 ਹੈ अच्छी चीज है भाई दस्सो मोबाइल किनू किनू पसंद आया ते किनू चाहिए एवें दा टेलीफोन 10 वाट दा चार्जर इनफिनिक्स वाले कोल छोटे ही ने लेकिन इन्हां दे विच ना काम गरम ने टाइप सी वाली है वे हैंड फ्री दे कोनी सिम कड्डण वाली पिन है वारंटी कार्ड है उस तो बाद कवर नहीं है काम माड़ा कवर हार्ड प्लास्टिक दूजे मॉडलों च आउंदा है सिलिकॉन का कवर बिल्कुल नरम है ते हार्ड प्लास्टिक इस काम वालों जेड़ा काम माड़ा है बकाया टोटल काम ओके हो गया ओके जी अपना ख्याल रखो अल्लाह हाफिज़।